Good morning, students. Assalamu alaikum. I hope you all are fine. Kindly open your science book. Page number 6, lesson number 1. The topic is plants around us. In our last lesson, we have learned that depending on their size, plants are divided into 3 groups. हमने हमारे last lesson में discuss किया था ना, हमने सीखा था कि plants को हम 3 groups में divide करते हैं. Trees, shrubs and herbs. Trees कौन से होते हैं? दरख्त कौन से plants होते हैं? Those are the bigger ones, जो बड़े होते हैं. Those who have their hard, woody, thick stem. ऐसे plants जिनके जो stem है वो बहुत ही hard होते हैं, woody होते हैं, लकड़ी के बने हुए होते हैं, thick होते हैं, मोटे मोटे होते हैं. Those are known as trees. For example, a mango tree. Then we have second kind of plants known as shrubs. Shrubs, जिन्हें हम झाड़ियाँ कहते हैं उर्दू में. These kinds of plants are smaller than the trees. They also have a woody stem, but a thin stem. ठीक है, shrubs के जो stem होते हैं वो कैसे होते हैं? वो भी लकड़ी के बने हुए होते हैं, लेकिन कमज़ोर होते हैं, thin stems होते हैं. Then we have third kind of plants. Those are known as herbs. These are the smallest plants. Herbs कौन से होते हैं? ऐसे plants जो बहुत ही छोटे छोटे होते हैं. Those who have a thin, weak stem. इनका जो stem होता है, इनका जो तना होता है, वो बहुत ही नरम और green color का soft सा होता है. For example, we have a mint plant, coriander plant, spinach plant. ठीक है, जैसे कि पुदीने का तना होता है, पुदीने को, धनिया को हम आराम से तोड़ सकते हैं ना. इस तरह के जो stems होते हैं, इस तरह के जो plants होते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? Herbs बोलते हैं. Some plants have very weak and soft stem. They need support to grow. They are called climbers. Today we will learn about some plants. Those who have weak and soft stem, they need support to grow. They are called climbers. कुछ ऐसे plants होते हैं जिनके stems इतने weak और soft होते हैं कि वो खड़े नहीं रह सकते. उनको एक extra support की, एक extra मदद की ज़रूरत होती है grow करने के लिए. इस तरह के plants को हम बोलते हैं climber type of plants. क्या बोलते हैं हम? Climber type of plant. Climb का क्या मतलब होता है? चढ़ना. These kinds of plant need extra support to climb. The plants, those who have the weak and soft stem and they need support to grow, those are known as climber type of plants. Examples are money plant, pea plant, grapevine. जैसे कि इस तस्वीर में आपको नजर आ रहा है, there is a plant named money plant, जिसका नाम क्या है? Money plant है. And this is the image of a pea plant, मटर का जो पौधा है. These two plants have thin and weak stem, green stem. ये आप देख रहे हैं ना, इसका जो stem है वो बहुत ही thin और weak है, ये grow नहीं कर सकता straight. These kind of plants need support to grow. देख रहे हैं ना आप, ये money plant के लिए एक woody सा एक stick या एक stem like artificial इस पॉट के अंदर खड़ा किया हुआ, जिसके साथ इस मनी प्लांट को टाई किया हुआ है. तो सच काइंड ऑफ प्लांट्स, दोज हु हैव द वेरी वीक एंड थिन स्टेम एंड दे नीड सपोर्ट टू ग्रो, दीज काइंड ऑफ प्लांट्स आर नोन एज क्लाइंबर टाइप ऑफ प्लांट्स. वी हैव अनदर काइंड ऑफ प्लांट्स, दोज हु ऑल्सो दे ऑल्सो हैव वेरी वीक एंड सॉफ्ट स्टेम एंड दे ग्रो अलॉन्ग द ग्राउंड. कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं जिनके उनके भी जो स्टेम है वो बहुत ही वीक और सॉफ्ट होते हैं और वो ग्रो नहीं कर सकते स्ट्रेट. उनके जो फ्रूट्स या जो उनके जो वेजिटेबल्स हैं वो बहुत ही हैवी होते हैं. दैट्स वाई दे क्रीप अलॉन्ग द ग्राउंड. वो क्या करते हैं? ग्राउंड के ऊपर ही रेंगते हैं. क्रीप का क्या मतलब होता है? रेंगना. सच काइंड ऑफ प्लांट्स आर नोन एज क्रीपर्स. इस तरह के प्लांट्स को हम क्या कहते हैं? क्रीपर्स कहते हैं. ऐसे प्लांट्स जिनके जो स्टेम हैं वो बहुत ही वीक और सॉफ्ट होते हैं एंड दे ग्रो अलॉन्ग द ग्राउंड, जो ज़मीन के ऊपर ग्रो करते हैं, दोज आर नोन एज क्रीपर्स. For example, we have a pumpkin plant, cucumber plant, watermelon. Pumpkin plant, कद्दू का पौधा, इस इमेज में आप देख रहे हैं. Cucumber plant, खीरा. Watermelon, तरबूज. These are creeper type of plants. We have some plants, those who have thorns. They are called thorny plants. Thorns का क्या मतलब होता है? कांटे. कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं जिनके स्टेम के ऊपर थॉर्न्स होते हैं, कांटे होते हैं. इस तरह के पौधों को हम क्या कहते हैं?
कांटेदार थॉर्नी प्लांट्स. एग्जाम्पल्स आर, इनमें क्या एग्जाम्पल्स हैं, कैक्टस, अकेशिया एंड रोज प्लांट. इनके जो स्टेम्स हैं इनके ऊपर थॉर्न्स होते हैं, कांटे होते हैं. सो इन दिस लेसन वी हैव लर्नड दैट देर आर सम प्लांट्स दोज हु हैव द सॉफ्ट स्टेम, सॉफ्ट एंड वीक स्टेम, एंड दे नीड सपोर्ट टू ग्रो. दे आर कॉल्ड क्लाइंबर्स. एंड सम प्लांट्स दोज हु ऑल्सो हैव द वीक एंड सॉफ्ट स्टेम एंड दोज ग्रो अलॉन्ग द ग्राउंड दे आर नोन एज क्रीपर्स. एंड सम प्लांट्स हैव थॉर्न्स एंड दे आर नोन एज थॉर्नी प्लांट्स लाइक अकेशिया, कैक्टस एंड रोज प्लांट. ओके स्टूडेंट्स, इफ यू हैव एनी एम्बिग्विटी, बेटा अगर कुछ समझ नहीं आया काइंडली डू आस्क क्वेश्चंस. वी आर हेयर फॉर यू ऑनलाइन इन द मॉर्निंग 9 till 12 o'clock. सो प्लीज़ अगर बेटा कुछ पूछना है तो आप उस वक्त हमसे पूछ सकते हैं. द टास्क ऑफ द डे, अब आपका होमवर्क क्या है, आपने क्या करना है आज. लर्न द शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स ऑफ द लेसन नंबर 1 फ्रॉम योर बुकलेट. आपको बुकलेट में मैंने जो शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स करवाए हुए हैं आपने उनको लर्न करना है. ओके, थैंक यू सो मच. अल्लाह हाफिज़. टेक केयर.